आइए दोस्तों, अतारी हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। खैर मकदम है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग जहां भी होंगे इंशाल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। देखिए, अतारी हेल्थ केयर से आज तक जो भी दवाइयां पहुंचाई जाती हैं उन्हें इस्तेमाल करके आप फ़ायदा उठा रहे होंगे। तो देखिए दोस्तों, आज हम बात करते हैं खांसी की। खांसी के साथ जो बलगम की शिकायत होती है, बलगम वाली खांसी की, जिन लोगों के सीने पे जंजड़ा सा जम जाता है और बार बार बलगम आता है, तो दोस्तों उससे बचने के लिए बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है। दोस्तों, खांसी भी आपकी ख़त्म हो जाएगी और जो बलगम की शिकायत है वो भी ख़त्म हो जाएगी। जो बार बार बलगम आता है, ये बलगम आना भी आपका बंद हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, आप तरह तरह के नुस्खे इस्तेमाल करके आप थक चुके हों तो इंशाअल्लाह एक बार इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल करें, क्योंकि ये मौसम चल रहा है, मौसम चेंज हो रहा है। इस मौसम में अक्सर सर्द और गर्म की शिकायत ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, अगर खांसी की शिकायत है या बलगम की शिकायत है या सीने पे जंजड़ा सा जम गया है, तो दोस्तों इस नुस्खे के इस्तेमाल करने से आपकी ये सारी समस्याएं, खांसी भी खत्म हो जाएगी और बलगम भी आपका खत्म हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें, जिससे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए, जिससे कि ज़रूरतमंदों तक ये नुस्खे पहुँच सके, इसका फ़ायदा उठा सकें। तो आइए दोस्तों, अब हम बिना ताख़ीर के नुस्खे की तरफ चलते हैं। तो हमें करना क्या है दोस्तों? सबसे पहले हमें पीपल लेना है। ठीक है, पीपल लेने के बाद हमें सौंठ ले लेनी है और काली मिर्च ले लेनी है। ये तीनों चीज़ें आप बराबर बराबर ले लें। बराबर बराबर लेने के बाद इन्हें कूट लें। आप कूट पीसने के बाद इनका चूरन तैयार कर लें। ठीक है, चूरन तैयार करने के बाद इसे आपको सुबह और शाम इस्तेमाल करनी है। अब सुबह और शाम कैसे इस्तेमाल करना है? तो देखिए दोस्तों, सुबह और शाम गुड़ में मिलाकर, थोड़ा सा गुड़ की डेली ले लिया करें, उस गुड़ में मिलाकर आप और रोजाना इस्तेमाल कर लिया करें, या गर्म पानी से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, गुड़ लेने के बाद ऊपर से गर्म पानी पी लिया करें, या गुड़ ना मिल सके तो आप खाली पाउडर ही इस्तेमाल कर लिया करें, उसके ऊपर से पानी पी लिया करें। इंशाल्लाह बलगम वाली खांसी बहुत जल्दी आपकी खत्म हो जाएगी। मौसमी हो या सर्दी की हो या सर्द गर्म की हो, इंशाल्लाह बहुत जल्दी आपकी खांसी ये खत्म हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, हम इसी तरह की जानकारियाँ देते रहते हैं। फिर अगली वीडियो में मिलते हैं नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।